कि जिन्ना चिर मां प्यो जींदे ने रज के सेवा कर लेनी चाहिए है। ज्ञान तो कई बार मन में पछतावा रह जाता है कि मैं सेवा क्यों न कर। साध संगत जी, बड़ी बारी आप जी ने वचन श्रवण किया होगा, महाराजा रणजीत सिंह शेर पंजाब राज तख्त ते बैठा एक दिन सह सुभा अपनी मां को कहता, मां मैं ज्ञानियों को सुनिया विद्वाना को कि मां का कर्जा कभी नहीं लग सकता, बेशक पुत्र बादशाह बन जाए। ते मां मैं तेरा कर्जा लाना चाहना, मैं राज तख्त ते बैठा, मैं दस मैं तेरे नाम किनिया तजवीर लगा दें, जब तू कुछ आखे मैं वो करा। ते मां मैं अपने सिरों के जीते जी कर्जा लाना चाहना। ते मां कहती मन में सोच दी पुत्र बादशाह ते बन गया, पर इस गलों हजे अणजाण है त्याणा है कि मां का कर्जा कोई पैसे नाल छुट रख सकता। जो देखिया पुत्र खेड़े पै गया ते बादशाह महाराजा रणजीत सिंह कहता, नहीं मां मैनू दस। ते मां कहती पुत्र जे तू इन्नी जिद करदा ते फिर जिवें मेरे नाल बचपन में सोया करदा सी, एक रात मेरे नाल सौ जा, अमृत वेले दिन चढ़ जाए तो मैं कहांगी जा पुत्र तेरे सिर तो मां का कर्जा लग गया। बस मां यही गल, फिर अज ही तेरे नाल मैं सौवांगा रात। महला दे विचों अपने महलों चो मां के महलों वाल रात को शाम जो भाई प्रशादा पड़ी छक के आ रहा, तो मां उड़ीक हुई है, माता राज कौर उड़ीक रही है। तो जो देखिए पुत्र आ रहा तो खुश हो गए, चेहरा मुस्कुरा उठिया। उधरों पुत्र कोल आया महाराजा रणजीत सिंह, आउंदे ने मां के चरण स्पर्श किए, गलवखड़ी पा के मिले मां पुत्र। तो मां ने अपने महला च अंदर लगा लिया, बिस्तरे ते बैठ गए। वो विशाई मां ने उही कट के कीती सी जो बचपन में कितने लेटिया करते सन। जो महाराजा रणजीत सिंह छोटी अवस्था में हले बचपन में जिस बिस्तरे ते लेटिया करता सी, ते उस वो बिस्तरा विछाई कर दिती मां ने, हुण बैठ गया टो टो वेंदा कि किदां दा बिस्तरा। सत संगत जी कहिंदा, मां जी बिस्तरियां दा घर दस ते मैनूं दस। मां कहिंदी पुत्तर उही बिस्तरा जिहदे उत्ते कई साल गुजारे आ। कहिंदा चल मां जिवें तेरी रज़ा। हुण गल्लां बातां करदिआं करदिआं उसे बिस्तरे ते सौ गया महाराजा रणजीत सिंह। कहिंदा चल इक रात दी गल है, सौ गया। हुण मां गल करदी ते गल दा अग्गे जवाब नहीं दिंदा, क्योंकि सूर तां नींद तां सूरां दे झुकदे वी आ जांदा। नींद आउण लग पई, सौ गया। मां गल करदी अग्गे जवाब नहीं दिंदा महाराजा रणजीत सिंह। ते हुण मां कोल पानी का गड़वा प्यास, बजुर्ग जिहड़े रखदे ने हुण वी कई भर के रखदे ने कि रात नूं जे प्यास लगे ते चक के पी लवांगी। मां ने भी रखिया सी पानी का गड़वा कोल भर के। हुण देखिया पुत्र गूढ़ी नींद च हो गया, क्यों जवाब नहीं दिंदा। उहदी कोई बेअदबी करन, उहदी बेइज्जती करन वास्ते नहीं, समझाउण वास्ते मां ने पानी का गड़वा चक्किया ते पूरे का पूरा महाराजा रणजीत सिंह वल डोल दिता। जदों डोलिया ते ठंडा ठंडा जल तन नूं लगा ते त्रभक के उठिया, कहिंदा मां इह की कीता, तेरे कोलों हथ वज के पाणी डुल गया, मेरी नींद खराब हो गई। ते मां ने दब दब हथ फड़दिया, मां कहिंदी पुत्र बड़ा दबका लैके पिया। कबीर साहब जी का एक शब्द है ना, जे अत प्रोप करे करताया तां भी चीत ना राक्ष माया। तां भी मां जे तेरी लाउंदी भावें पुत्र धक्का मारे मां। ते हुण क्रोध च बड़ा बोलिया महाराज जी से, तां भी मां प्यार ना कहिंदी पुत्र बड़ा क्रोध ना बोलिया। याद कर इह तां पवित्र जल है, तू इन्ना गुस्से नाल बोलिया, याद कर पुत्र तू भी बिस्तरा गिला कर दिंदा सी। एक वारी नहीं कई कई वारी गिला कर दिंदा सी, जे खंभे गिला कर दिंदा सी ते मैं चक के सजे पा लैंदी सी, ते कुछ देर बाद मेरा दुध पीण तो बाद जे उधरों भी गिला कर दिंदी सी ते मैं चक के अपने ढिड ते पा लैंदी सी। मेरा पुत्र बेराम ना होवे, मैं चाहदी सारी रात जाग के कट। इह इक रात दी गल नहीं, बच्चे जदों छोटे हुंदे ने मां किन्ने किन्ने रातां माता पिता अपणियां इदे लंघाउंदे ने जाग जाग। सात संगत उसे वेले मां की कहानी अखा सामने आ गई, ते मां दे चरण फड़ के कहिंदा, मां तेरी तां मैं एक रात की खेचल दी मार उतार सकदा करजा, ते मैं तेरा करजा लाउण चलिया सी, मां मैनूं माफ कर। ऐ मां तूं सचमुच राणी मां, दिल भर जांदा जदों बचपन की आ जावे याद।
ਪੁਰਾਣੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਅਜੇ ਕਰੀ ਆਓ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਅਮਨਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਦੋ ਵੀਰ ਇੱਥੇ ਨੇ ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਪਿਆਰ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਉਹ ਵੀ ਸਾਰੇ ਸਰਵਣ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਅੱਜ ਦਾ ਇਹ ਸਮਾਗਮ ਜੋ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨ ਅਤੇ ਆਓ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਇੱਕ ਕਵਿਤਾ ਪਹਿਲੋਂ ਵਾਰ ਐ ਮਾਂ ਤੂੰ ਸੱਚਮੁੱਚ ਰਾਣੀ ਮਾਂ ਦਿਲ ਭਰ ਜਾਂਦਾ ਜਦੋਂ ਬਚਪਨ ਦੀ ਆ ਜਾਵੇ ਯਾਦ ਪੁਰਾਣੀ ਮਾਂ ਰੇਸ਼ਮੀ ਗਧੇਲਿਆਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਏ ਸਵਾਉਂਦੀ ਸੈਂ ਆਪ ਪੈਂਦੀ ਗਿੱਲੇ ਮੈਨੂੰ ਸੁੱਕੇ ਥਾਂ ਤੇ ਪਾਉਂਦੀ ਸੈਂ ਮਿੱਟੀ ਨਾ ਸੀ ਦਿੰਦੀ ਮੇਰੇ ਲੰਗੜ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਦੁੱਧ ਵਿੱਚ ਰਿੰਨ ਕੇ ਖਲਾਉਂਦੀ ਮਾਏ ਖੀਰ ਆਓ ਸਤ ਸੰਗਤ ਪ੍ਰੇਮ ਨਾਲ ਸਰਵਣ ਕਰਿਓ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਸਿੰਘ ਸਾਹਮਣੇ ਅੱਖਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹ ਸਾਰੀ ਕਹਾਣੀ ਬਚਪਨ ਦੀ ਆ ਗਈ ਕਿਵੇਂ ਮਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਾਲਦੀ ਮਾਂ ਵਰਗਾ ਕਣਸ਼ਾਵਾ ਬੂਟਾ ਮੈਨੂੰ ਕਿਤੇ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਆਏ ਜਿਸ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਉਧਾਰੀ ਰੱਬ ਨੇ ਸਵਰਗ ਸੱਚ